केंद्र शासित प्रदेश दीव खाते एनडीएफ 6 बटालियन वडोदरा अने दीव प्रशासनना संयुक्त उपक्रमे भूकंपने लई मॉक एक्सरसाइज नु थयु साहसभर्यु आयोजन। दीव जिला कलेक्टर श्रीमती सलोनी राय अने एनडीएफ 6 बटालियनना नायब नियामक हिमांशु बडोलानी उपस्थितिमां योजाई भूकंपने लई मॉक एक्सरसाइज। ભારત સરકારના ગૃહ મંત્રાલયના આદેશ મુજબ દેશના તમામ જિલ્લા વહીવટીતંત્રના સહયોગથી જિલ્લાની સંવેદનશીલતાને આધારે દેશના તમામ 718 જિલ્લાઓમાં 3 વર્ષના સમયગાળામાં ભૂકંપને લઈ સંયુક્ત મૂક કવાયત હાથ ધરવાનો હોય જેને લઈ આજે દીવ સ્પોર્ટ્સ કોમ્પ્લેક્સ ખાતે દીવ જિલ્લા કલેક્ટર શ્રીમતી સલોની રાયની ઉપસ્થિતિમાં એનડીએફ 6 બટાલિયન વડોદરા અને દીવ પ્રશાસનના સહયોગથી દીવ જિલ્લામાં ભૂકંપ વિષય પર સવારે 9:30 વાગ્યાની સંયુક્ત મૂક કવાયત હાથ ધરવામાં આવી હતી। આ પ્રસંગે ખાસ ઉપસ્થિત એનડીએફ 6 બટાલિયનના જવાનો દ્વારા વિવિધ તકનીકી અને વિશેષ ઉપકરણોના માધ્યમથી ભૂકંપ મૂક એક્સરસાઇઝ દરમિયાન ભૂકંપગ્રસ્ત બિલ્ડિંગની અંદર ફસાયેલ ઘાયલ લોકોનો બચાવ કરવામાં આવ્યો, જેમ કે વોલ કટિંગ, રોપ રેસ્ક્યુ બાદ ઘાયલોને મેડિકલ ટ્રીટમેન્ટ આપવી વગેરે જેવા વિવિધ ઉપકરણો અને તકનીકી અંગે ઉત્કૃષ્ટ જીવન પ્રદર્શન કરી લોકોમાં જાગૃતતા ફેલાવવાનો પ્રયાસ કરાયો। આ પ્રસંગે દીવ જિલ્લા કલેક્ટર શ્રીમતી સલોની રાય, પોલીસ અધિક્ષક અનુજકુમાર, એનડીઆરએફના ડેપ્યુટી કમાન્ડન્ટ હિમાંશુ વડોલા, દીવ ડેપ્યુટી કલેક્ટર હરમિંદરસિંહ, મામલતદાર ચંદ્ર હસવાજા, પીઆઈ પંકેશ ટંડલ, કોસ્ટલ પોલીસ, એચએચઓ પીએસઆઈ પુનિત મીણા, ડિઝાસ્ટર રિસ્પોન્સ ટીમ, ફાયર સર્વિસ ટીમ, કાર્યકારી ઇજનેરો, આરોગ્ય વિભાગ ટીમ, પોલીસ ટીમ, પરિવહન વિભાગ ટીમ, વિદ્યુત વિભાગ ટીમ, મ્યુનિસિપાલિટી ટીમ, ફાયર સ્ટેશન ટીમ, પીડબલ્યુડી ટીમ, રેસ્ક્યુ ટીમો, દીવ જિલ્લાના અધિકારીગણ, કર્મચારીગણ અને સ્ટાફ ખાસ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા અને ઉપસ્થિત તમામ પ્રશાસનિક સ્થાનિક ટીમોના અધિકારીગણ અને કર્મચારીઓ દ્વારા પણ આ મોક એક્સરસાઇઝને સફળ બનાવવા ઉત્કૃષ્ટ પ્રદર્શન કરી યોગદાન આપવામાં આવ્યું। આ પ્રસંગે એનડીએફ 6 બટાલિયનના અધિકારીગણ દ્વારા સંપૂર્ણ મૂક કવાયત દરમિયાન ટેબલ ટોપ એક્સરસાઇઝ અને મોક એક્સરસાઇઝના ઓપરેશન વિશે વિસ્તૃત માહિતી આપવામાં આવી હતી। તેનો મુખ્ય ઉદ્દેશ આપત્તિ દરમિયાન તમામ પ્રવૃત્તિઓ સક્રિયપણે સંકલન અને સંકલન પ્રતિક્રિયા સમય ઘટાડવો, વિવિધ હોદ્દેદારોમાં સંયુક્ત આપત્તિ પ્રતિસાદનું સંકલન કરવું, ટીમો સાથે ઉપલબ્ધ કુશળતા, તકનીકી અને સંસાધનોની વહેંચણી, જાહેરમાં સંવેદનશીલતા અને ભાવિ ક્ષમતા નિર્માણની જરૂરિયાતોને ઓળખવાનો હતો। આ પ્રસંગે દીવ જિલ્લા કલેક્ટર શ્રીમતી સલોની રાયે મીડિયાના માધ્યમથી જણાવ્યું કે દીવ જિલ્લો સિસ્મિક ઝોન 3માં આવે છે, જેને ધ્યાનમાં રાખીને આપણે હંમેશા કુદરતી આપત્તિ સામે લડવાની તૈયારી રાખવી પડશે। તે માટે ખાસ મોક એક્સરસાઇઝનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે, જેનો મુખ્ય ઉદ્દેશ દીવ જિલ્લા પ્રશાસનિક સ્થાનિક ટીમો દ્વારા આપત્તિ દરમિયાન કઈ પ્રકારની જરૂરી પગલાં લેવા અને તેનો અસરકારક રીતે અમલ કેવી રીતે કરવો તેને ધ્યાનમાં લઈ ખાસ પ્રશાસનિક ટીમોની પ્રેક્ટિસ માટે અને સ્કાઉટ ગાઈડ્સ અને એનએસએસ અને એનસીસીના બાળકોને આવી પરિસ્થિતિથી અવગત કરવાના હેતુથી ખાસ આ મોક એક્સરસાઇઝનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે, જેથી કરીને કોઈપણ એવી આપત્તકાલીન પરિસ્થિતિ ઊભી થાય તો શ્રેષ્ઠ શક્ય એકત્રીકરણ પ્રક્રિયા સાથે ઓછામાં ઓછી જનહાનિ અને સંપત્તિનું નુકસાન થાય। અંતમાં દેવી ડેપ્યુટી કલેક્ટર હરમિંદરસિંહે તમામ નોડલ અધિકારીઓને સોંપાયેલા કાર્યો અને કાર્યપ્રદર્શન અંગે માહિતી આપવામાં આવી। વધુમાં તેમણે જણાવ્યું કે મોક એક્સરસાઇઝના માધ્યમથી એ જાણવું જરૂરી છે કે વિનાશ સમયે નોડલ અધિકારીઓ અને તેઓને સોંપાયેલ ટીમોના તમામ કાર્યકર્તાઓની ફરજનું ખૂબ જ મહત્ત્વ રહેલું છે। જો તેઓ પોતાનું કાર્ય યોગ્ય સમય અને સક્રિય રીતે કરે તો કોઈપણ કુદરતી આફતનો સામનો સરળતાથી કરી શકાય છે। મીનાક્ષી ગઢવી, ZSTV, દીવ। NDRF 6 बटालियन बड़ौदा की टीम के साथ दीव डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने अर्थक्वेक डिज़ास्टर के लिए मॉक ड्रिल का आयोजन किया था।
दीव सीज़मिक जोन 3 में आता है, तो यहाँ पे वल्नरेबिलिटी हाई है, तो यहाँ पे इसीलिए दीव की डिस्ट्रिक्ट की लोकल टीम्स की मोबिलाइजेशन की प्रैक्टिस के लिए और कौन से डिपार्टमेंट को किस तरह का एक्शन लेना है अगर कोई डिज़ास्टर दीव फेस करता है, तो उस टीम की ट्रेनिंग के लिए आज ये प्रोग्राम रखा गया। और ना ही सिर्फ टीम्स की प्रैक्टिस के लिए, मगर यहाँ के जितने भी स्पेक्टेटर्स हैं, जितने बच्चे आए थे NSS के NCC के, उन सब की जानकारी के लिए भी ये मॉक ड्रिल का आयोजन कराया गया, ताकि अगर कोई भी ऐसी डिज़ास्टर सिचुएशन आती है तो पैनिक ना किया जाए और बेस्ट पॉसिबल मोबिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज के साथ मिनिमम डैमेज लोगों को हो और प्रॉपर्टी को हो। तो वही आज की मॉक ड्रिल की हमारी एक्सरसाइज थी। यहाँ पे NDRF ने काफ़ी टेक्निक्स का डेमोंस्ट्रेशन दिया और हम आशा रखते हैं कि मानसू बड़ोला है डिप्टी कमांडेंट, हम लोग हमारी टीम यहाँ पे 6 NDRF वडोदरा से आई है। और जैसे कि मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि NDMA के गाइडलाइंस के अनुसार पूरे देश भर में सभी डिस्ट्रिक्ट में मॉक एक्सरसाइज होनी है। इसके लिए हमारी भारत सरकार ने 3 साल का समय अंतराल रखा है, जिसमें समय 3 साल में पूरे 718 डिस्ट्रिक्ट हैं जो देश में, सब में डिस्ट्रिक्ट में एक एक मॉक एक्सरसाइज होगी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन के संग, जिसमें हमारा हम लोग ये देखेंगे कि हमारा जो देश और हमारा जो ज़िला है वो तैयार है कि नहीं है, कि जब डिजास्टर अगर कोई आ जाए तो उससे हम कैसे रिस्पॉन्स करें, जो ज़िले के अंदर एजेंसीज़ हैं वो कैसे रिस्पॉन्स करें, और जो ज़िले की एजेंसीज़ हैं और सेंट्रल जो एजेंसी है जैसे NDRF हो गई, तो हम लोग मिलके हमारे बीच में सामंजस्य ठीक है कि नहीं है, अगर कहीं कुछ लूप होल है तो हम उसको पूरा करेंगे, क्या कमी रह गई, हम सब मिलके ये मॉक एक्सरसाइज कर रहे हैं। हर ज़िलों में हम अलग अलग विषय में मॉक एक्सरसाइज कर रहे हैं, जिसमें बाढ़ हो गया, भूकंप हो गया, केमिकल बायोलॉजिकल रेडियोलॉजिकल या न्यूक्लियर डिजास्टर हो गए, लैंडस्लाइड हो गया, कई बड़े एक्सीडेंट हो गए, किसी फैक्ट्री में बड़े इंसिडेंट हो गया, उसमें मॉक एक्सरसाइज हो रही है। यहाँ दीव में हमने अर्थक्वेक में मॉक एक्सरसाइज की है, जिसमें आज यहाँ दीव एडमिनिस्ट्रेशन की सभी एजेंसियों ने भाग लिया, कलेक्टर मैम, SP सर, ये सब खुद आए थे। हम लोग यहाँ पे NDRF की टीम थी, हमने काफ़ी कल हमने इसी सिलसिले में टेबल टॉप और मॉक एक्सरसाइज हमने टेबल टॉप एक्सरसाइज कलेक्टर ऑफिस में की थी, जिसमें सभी एजेंसियों का क्या काम है, क्या रोल है, वो हमने तय किया था। और आज हमने उसी हिसाब से यहाँ पे मॉक एक्सरसाइज की है, काफ़ी बढ़िया ढंग से ये मॉक एक्सरसाइज हुई, सभी एजेंसियों का काम लगभग बहुत बढ़िया रहा। छोटी छोटी जो कमियाँ थी वो हम सब ने जो बाद में डिब्रीफिंग हुई कलेक्टर मैडम के सामने ही, वहीं पर हमने ये किया कि हम इन कमियों को दूर करेंगे सभी एजेंसी, और ताकि आगे भविष्य में कुछ इस तरह की अगर आपदा आ गई तो उससे लड़ने के लिए, लोगों का जान बचाने के लिए हम सब बिल्कुल तैयार रहेंगे। आपको कैसा लगा? दीव तो बहुत सुंदर जगह है, सबसे पहले अगर दीव के बारे में आपने पूछा है, और एक्सरसाइज जो हमने यहाँ पे की, हमने कल्पना की थी कि एक ये बिल्डिंग है जो उसमें भूकंप के कारण वो उसका एक हिस्सा गिर गया है, जो जितने लोग उससे बाहर जो उसके अंदर जन थे वो जो बाहर आ सकते हैं वो आ गए थे, तो सबसे पहले सिविल एडमिनिस्ट्रेशन की टीमें पहुँची, PWD की टीम, फायर ब्रिगेड की टीम, सिविल पुलिस, और इन लोगों ने हेल्थ की टीम, इन लोगों ने जितने लोग ये निकाल सकते थे उनको निकाला। फिर हमने परिकल्पना की थी कि जो क्षतिग्रस्त भाग है वहाँ पे जो विक्टिम फंसे हैं वो कुछ ऐसे फंसे हैं कि जिनको साधारण उपकरणों की मदद से नहीं निकाला जा सकता है, एक इंसानी ताकत से खाली नहीं निकाला जा सकता है, उसके लिए विशेष उपकरणों की ज़रूरत है। क्योंकि हमने कल्पना की थी कि वो स्ट्रक्चर में उनके ऊपर बीम गिर गया है, कुछ गिर गया है और ज़्यादा वो क्षतिग्रस्त हैं, वो फंसे हुए हैं, तो वहाँ पे NDRF की टीम को बुलाया गया और हमने अपने विशेष उपकरण जो हमारे पास हैं, कटिंग इक्विपमेंट हैं, ब्रीचिंग इक्विपमेंट हैं, उनकी मदद से हमने फिर बाकी विक्टिम को निकाला, रोप रेस्क्यू से भी निकाला, वॉल हमने एक परिकल्पना की थी, उसको हमने वॉल हमने कटिंग की, यहाँ कटिंग करके दिखाया, जो भी हम यहाँ पे दूसरी एजेंसी थी कि कैसे वॉल कटिंग